नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू MSI ट्यूबर। अभी मैं एकची डैम के बगल में एक बोटिंग है जिसका नाम कैप्चर है। अभी हम वहाँ हैं, मैं फैमिली के साथ हूँ, तो आप देख सकते हैं नज़ारा कैसा है। तीनों तरफ सिर्फ पानी ही पानी है। आपने नज़ारा तो देख लिया होगा, यहाँ बहुत डिस्टर्बेंस था, हवा भी काफ़ी तेज़ चल रही है। मेरे साथ आज एक यूट्यूब क्रिएटर है, UzairTech ट्यूबर, ये देखिए। हेलो गाइस। तो इनका भी एक चैनल है UzairTech ट्यूबर, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मेक श्योर यू सब्सक्राइब हिज चैनल टू एंड सब्सक्राइब हिज चैनल टू। और मेरा वीडियो देखिए और पसंद आए तो सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू। अभी हम चलते हैं, थोड़े गेम्स खेलेंगे साथ में, और टाइम लैप्स तो कुछ करने का रीज़न ही नहीं बनता। चलते हैं, अभी थोड़े गेम्स खेल के वापस आएंगे। चलो। Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Look behind your back. Chase a light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers. Standing in this shade, going louder, we are all one color. Standing in their way.
I'll go out of my own way. वेलकम बैक गाइस। अभी आपने वीडियो तो एंजॉय कर लिया होगा, जो व्यू था वो भी अच्छा था और टाइम लैप्स भी मैंने काट लिया था। तो अभी चलने का टाइम आ गया है, व्लॉग को इधर ही ख़त्म करना पड़ेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। अगर वीडियो अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कर दीजिए। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो आई होप यू सब्सक्राइब द चैनल फॉर अपकमिंग वीडियोज़। अभी चलते हैं, खुदा हाफिज़।